પહેલગામ પાસે ગત મંગળવારના રોજ બપોરે નિર્દોષ પ્રવાસીઓ પર આતંકવાદીઓએ અંધાધૂંધ ગોળીબારથી હુમલો કર્યો હતો જેમાં છવ્વીસ જેટલા લોકો શહીદ થયા હતા આતંકવાદી હુમલા બાદના વિડીયો સામે આવતા દેશભરમાં આક્રોશ ફેલાયો હતો અને કેન્દ્ર સરકારે પણ એક્શન કર્યું ઠેર ઠેર દેશભરમાં મૃતકોને શ્રદ્ધાંજલિ આપી આતંકવાદીઓનો વિરોધ કરાઈ રહ્યો છે ત્યાં સામાજિક કાર્યકર કમરુ સૈયદ દ્વારા સર્વે સમાજના લોકો સાથે રઘુકુલ ગરનાડા પાસે એક સામ શહીદો કે નામથી कार्यक्रम का आयोजन करी कैंडल मार्च साथ श्रद्धांजलि आपी थी और पाकिस्तान मुर्दाबाद का ना नारा साथ विरोध करी आतंकवादी ने नेस्त नाबूद करवा मांग करी थी मेरा नाम कमरू सैयद है थे, जो जम्मू कश्मीर के पहलगाँव में जो आतंकवादी हमला हुआ और जिसमें हमारे हिंदुस्तानी अट्ठावीस जन शहीद हो गए मैं उनके लिए आज यहाँ पर हमारे विस्तार के अंदर श्रद्धांजलि का प्रोग्राम रखा गया है और हमने यहाँ पे जमा होकर सब लोगों ने पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे लगाए और मैं यही कहूँगा ये जो घटना हुई ये गलत हुई जो आतंकवादियों ने हमारे हिंदुस्तानियों पर हमारे भारतीयों पर जो वहाँ गोली अंदाधुन फायरिंग की मैं उसकी निंदा करता हूँ और मैं यही कहूँगा कि पाकिस्तान के अंदर हमारी सरकार से मेरी गुजारिश है कि उन पर हमला किया जाए और उनको चुन कर मारा जाए आतंकवादियों को क्योंकि ये एक बार नहीं हमारे यहाँ तीन बार हमला हो चुका है पुलवामा अटैक हो चुका है पुलवामा अटैक हो चुका है और वैलेंटाइन डे के अंदर एक बार वो हमला हो चुका है तीन हमले हो चुके हैं हमारे हिंदुस्तान के अंदर बार बार हम लोग ये नहीं सहन करेंगे और हमारी सरकार से ये विनती है कि इनको अंदर घुस के मारा जाए नहीं मुसलमान का इसमें कोई लेना देना नहीं क्योंकि हम हिंदुस्तानी हैं और हम यहीं पैदा हुए और उन्नीस में हमने हमारे देश हिंदुस्तान को चुना है हम पाकिस्तानी नहीं हो सकते सबको एक नज़रिए से तुम देख नहीं सकते वो अलग है और हम अलग हैं हम हिंदुस्तान के लिए बरसों से जिए और हम मरेंगे भी तो इसी मिट्टी के अंदर और आज रहे भी तो हिंदुस्तान के अंदर ही